الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين وجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت ايمانكم ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. جو آیت آپ کے سامنے تلاوت کی گئی, اللہ سبحانہ وتعالی اس میں فرماتے ہیں وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا, ورشپ اللہ سبحانہ وتعالی and associate nothing with him, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا and اپنے ماں باپ کے ساتھ جو ہے احسان کرو, وَبِذِي الْقُرْبَى and to your relatives, وَالْيَتَامَى and to the orphans, وَالْمَسَاكِينَ right and to basically people who are needy. And then Allah Ta'ala says وَجَارِ ذِي الْقُرْبَى and to those neighbors that are from your kin, یعنی وہ پڑوسی جو کہ آپ کے رشتہ داروں میں سے ہیں, آپ کے relatives میں سے ہیں. And then he says وَجَارِ الْجُنُوبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنْبِ, اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ پڑوسی جو کہ بیسیکلی آپ کے لیے اجنبی ہیں. اینڈ دین ہی سیز دا کمپینین ایٹ یور سائڈ, اینڈ دین ہی سیز یور وابن السبیل دا ٹریولر, وما ملکت ایمانکم اینڈ دوز ہوم یور رائٹ ہینڈ پوزیسز, ان اللہ لا یحب من کان مختالا فخورا, دیٹ اللہ تعالیٰ ڈز ناٹ لائک دوز ہو آر سیلف ڈیلوڈنگ اینڈ بوسٹفل. تو یہ آیت ہمیں بہت سارے لوگوں کے ساتھ جو ہے احسان کرنے کا حکم دے رہی ہے. اینڈ دا ٹو کیٹیگریز دیٹ آئی وڈ اسپیک اباؤٹ inshallah with regards to the sunnah of the prophet sallallahu alaihi wasallam are the neighbors, right? And this ayat actually mentions two types of neighbors, wo padosi jo ki aapke rishtedar bhi hain. We already spoke about the notion of importance of relatives, and just imagine ki deen kitna emphasis kar raha hai ki wo log jo aapke padosi hain aur aapke rishtedar hain unke dual haq hain aapke upar, right? So that's why they get a double preference, you have to be extra careful. And then وہ پڑوسی جو کہ اجنبی ہیں سے مراد یعنی پیپل ہو آر ان یور نیبر ہوڈ, یو مائٹ ناٹ نو دیم بٹ جسٹ بیکاز دیر ان یور نیبر ہوڈ, اللہ سبحانہ و تعالیٰ چاہتے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ احسان والا معاملہ کریں, ہم ان کے بارے میں فکر مند ہوں, اور کچھ ذمہ داریاں ہیں جو ہم پہ عائد ہیں. تو آج ان شاء اللہ ہم حدیث مبارکہ کی جو ہے نا روشنی میں دیکھیں گے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا معمول جو ہے وہ کیسا تھا. ٹھیک ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خود جو مدینہ منورہ کے پڑوسی ہیں پہلے ان کو جانتے ہیں. ابن حجر رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں دیٹ فرام دا نیبرز آف دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ ور سعد ابن عبادہ. سعد ابن عبادہ از ون آف دا ٹرائبل ہیڈز اینڈ لیڈرز, ٹھیک ہے, تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پڑوسی تھے. اسی طرح عبداللہ ابن عمر ابن حرام, یہ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہے والد تھے. پھر ابو ایوب الانصاری, یہ تو مشہور وہ صحابی ہیں جنہوں نے نبی علیہ السلام کو شروع میں اپنے گھر میں ہوسٹ کیا تھا جب وہ ہجرت کر کے آئے. اینڈ اسد ابن زرارہ, دس از پرابلی دا مین ہو سورٹ آف ڈونیٹڈ دا میکسم آر منی فار بائنگ دا لینڈ آف مسجد نبوی, رائٹ. اینڈ دے سے دیٹ ابن سعد سے جو ہے نا روایت ہے کہ ام سلمہ کہتی ہیں کہ دی انصار یوز ٹو گیو تھنگس ٹو دا پروفیٹ آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیکاز ہی واز دیئر نیبر, رائٹ, اینڈ ٹو سعد ابن عبادہ, سعد ابن متا, عمارہ ابن حزم اینڈ ابو ایوب, بیکاز یہ تمام لوگ بھی نبی علیہ السلام کے پڑوس میں رہا کرتے تھے. حتیٰ کہ آپ کو یہاں تک ملتا ہے کہ بنو نجار جو ہے جو ایک قبیلہ تھا ہو واز دا نیبرنگ ٹرائب آف دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ان مدینہ, دے یوز ٹو بی ویری پراؤڈ آف دس آنر, رائٹ, اور ان کی جو چھوٹی چھوٹی بچیاں ہیں وہ اشعار پڑھا کرتی تھیں اس فخر سے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پڑوسی ہیں. انفیکٹ ایک بڑی خوبصورت روایت ہے جہاں انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی علیہ السلام جو ہے ایک مرتبہ مدینہ منورہ میں ایک جگہ سے گزر رہے تھے اور کچھ جو ہے یہ چھوٹی چھوٹی بچیاں جو ہے نا یہ گا رہی تھیں کہ وی آر دا گرلز آف بنو نجار, یعنی ہم بنو نجار کی جو ہے نا بچیاں ہیں, اینڈ اے گریٹ نیبر, ٹھیک ہے, از محمد, یعنی ہمارے پڑوسی جو ہے نا بہت عظیم شخص ہیں وہ محمد ہیں. تو نبی نے یہ بات سنی اور آپ نے فرمایا دیٹ ان بچیوں کو کہہ کے کہ اللہ نوز دیٹ آئی لو یو, رائٹ, اللہ تعالیٰ نوز دیٹ آئی لو یو, اینڈ دس لو واز فار دا سیک آف دا نیبرہڈ, دا بانڈ آف اسلام, رائٹ. ان فیکٹ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ شی پریز دوز نیبرز سینگ دیٹ دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم ہیڈ سم نیبرز فرام دی انصار ٹرولی گڈ نیبرز, دے ہیڈ سم بوروڈ اینیملز اینڈ دے وڈ گیو دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم فرام دیئر ملک سو ہی وڈ گیو اٹ ٹو اس ٹو ڈرنک, رائٹ. کہ سو شی از ریممبرنگ دیٹ کچھ ایسے نیبرز تھے جن کے پاس خود جو ہے نا جو جانور تھے وہ اس کا دودھ ہم سے شیئر کیا کرتے تھے.
Muhajirun may say, it is said that Sayyidina Abu Bakr, Ali, Sayyidina Abbas, and others were the neighbors of the Prophet, right? And this is Medina, by the way. Go back to Makkah, and you will find the cycle is actually radically different. In Makkah Mukarramah, mein Allah ke Nabi ke jo aksar padosi the, they were the bitterest of his enemies. Ajib, right? Abu Lahab is like Sarif Faris. You know, the house of the Prophet is super close to the house of Abu Lahab. Similarly, Al-Hakam ibn Abu al-As al-Umayyah, Uqba ibn Abi Mu'ayt, Adai ibn Hamra, and then Al-Husayli. These were people, his neighbors, and most of them actually died on Kufr. Okay? In fact, it is said that once upon a time in Makkah, Ibn Hisham isko rivayat karte hain, ke one of these people, they threw the placenta of a sheep at the back of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. Right? So just imagine, you know, how much in that najasat or filth or jitna hi takleef Allah ke Nabi ko pahunchi while the Prophet was praying, right? So the Prophet sallallahu alaihi wasallam went to his door, to the door of this neighbor, and said, "O children of Abd Manaf, theek hai, what kind of neighborness is this?" Right? Yani ke, because Arab mein us zamane mein bhi jo hai na, ye pados ka khayal rakhna, ये दिस वॉज एन एक्ट ऑफ शिवलरी, राइट? दिस वॉज समथिंग जो कि अच्छे लोगों से इसकी तवक्को की जाती थी, ठीक है? तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दैट जिब्रील अलैहिस्सलाम कंटिन्यू टू एडवाइज़ मी टू टेक केयर ऑफ गुड नेबर्स अनटिल आई थाट ही वुड मेक देम टू बी वन ऑफ द इनहेरिटर्स, अल्लाहु अकबर, राइट? कि इतना उन्होंने इसरार किया कि मुझे लगा बेसिकली कि वो जो है मुझे कि वो विरासत में हिस्सा दे जाएंगे। एक अंसारी शख्स कहते हैं कि मैं अपने घर से जो है ना अल्लाह के नबी को तलाश करते हुए आया, ठीक है, एंड मैं आया तो मैंने देखा कि वो खड़े हुए थे, आपसे सम खड़े थे, एंड उनके साथ जो है एक और शख्स खड़ा था जिनका चेहरा रसूलुल्लाह की तरफ था, ठीक है, और मुझे लगा कि शायद उस शख्स को अल्लाह के नबी से कुछ चाहिए, ठीक है, एंड वो कहते हैं कि यू नो मैं देखता रहा और अल्लाह के नबी खड़े रहे तवील देर तक इनके दरमियान जो भी बात चल रही थी, आई फेल्ट सॉरी फॉर द प्रोफेसर सुनाइन। So when the man left, I told the Prophet of Allah, Sallallahu Alaihi Wasallam, O Messenger of Allah, that man caused you to stand until I felt sorry for you, right? कि आपको इतनी देर खड़े रहना पड़ा। So the Prophet said to me, you really saw that man? And I said, yes, Ya Rasulullah, I saw that person. And then the Prophet asked me, कि तुम जानते हो ये कौन था? तो जब मैंने कहा कि नहीं Ya Rasulullah, तो उन्होंने फरमाया कि ये जिब्रील थे, he continued to advise me to take good care of neighbors until I thought कि उनको विरासत में हिस्सा दे दिया जाएगा, right? Even farewell Hajj pe, right? The last sermon, you know, you see the Prophet only saying several things which are of paramount importance. And Nabi alayhi salam kya farma rahe hain? Abu Umama رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ I heard the Prophet of Allah صلی اللہ علیہ وسلم while he was on his camel in the farewell Hajj saying, "Oh my people, I advise you to take good care of your neighbor." And he said that he said it multiple times until I thought he would make him inherit, right? So this is again, you know, the notion of understanding کہ اسلام کی تعلیمات میں سے ایک میجر میجر تعلیم پڑوسی کا حق ہے. اینڈ برزن سسٹر از لائک دس از سم تھنگ دیٹ وی ریئلی فور گاٹن اٹ سم تھنگ دیٹ ڈزنٹ ایون کراس ہر مائنڈز وی ڈونٹ تھنک اباؤٹ اٹ وی آر ناٹ کیئرفل اباؤٹ اٹ وی ڈونٹ کنسیڈر اٹ ان فیکٹ موسٹ پیپل آسک یور سیلف رائٹ ناؤ ہاؤ مینی آف اس نو آر نیبرس رائٹ ان کے لیے کچھ کرنا تو الگ بات ہے جانتے کتنے ہم میں سے اپنے پڑوسیوں کو بائی نیم by their families, by the fact کہ وہ کون ہیں کیا کرتے ہیں. And I know as I prepared for this session, I tremendously fail at this myself. And I really hope that this Ramadan and beyond that, اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دیں گے ہم جا کے اپنے پڑوسیوں کو جانیں, ان کو ملیں, ان کے ساتھ وہ کریں جو کہ ہمارے نبی کا رویہ تھا, ٹھیک ہے. ابو شریح العداوی جو ہے نا وہ روایت کرتے ہیں کہ مائی ایئرز ہرڈ اینڈ مائی آئیز سو وین دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ whoever believes in Allah, right? And the last day should honor his neighbor. کہ جو اللہ اور آخرت کے دن میں ایمان لاتا ہے, ٹھیک ہے, اس کو کیا کرنا ہے؟ بخاری مسلم کی روایت ہے, ٹھیک ہے, دیٹ ہی شوڈ آنر ہز نیبر. دا حدیث ان مسلم اسٹیٹس ہی شوڈ بی کائنڈ ٹو ہز نیبر, رائٹ؟ اینڈ اسی طرح دیر از اندر حدیث دیٹ سیز دیٹ دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم واز آسکڈ اباؤٹ دا رائٹس آف اے نیبر, رائٹ, کہ کیا واٹ از اٹ دیٹ از ایکسپیکٹڈ آف آف اس, اینڈ ہی علیہ السلام سیڈ اف ہی سیکس یور ہیلپ ہیلپ ہم, کہ اگر وہ تم سے مدد مانگے تو مدد کرو. اف ہی آسکس ٹو بورو منی, اگر وہ مال مانگے تو لینڈ اٹ ٹو ہم, رائٹ, جتنا آپ کے لیے ممکن ہے. اف ہی بیکمز پور دین گیو ہم, کہ اگر تمہیں پتہ ہے کہ وہ افلاس سے گزر رہا ہے, فائنینشیل ڈیفیکلٹی سے گزر رہا ہے, تو اس کی مدد کرو. اف ہی بیکمز سک, بیمار ہو جائے کسی بھی اعتبار سے, یو مسٹ وزٹ ہم.
इफ समथिंग गुड हैपेंस कंग्रेचुलेट हिम, यानी अगर वो खुश है उसकी खुशी में शरीक हो. इफ अ कलामिटी स्ट्राइक्स, ठीक है, देन कंसोल हिम, कि कोई आफत आती है तो गो एंड यू नो गिव हिम वर्ड्स ऑफ वो. एंड इफ ही डाइज अटेंड हिज फ्यूनरल, राइट, अटेंड हिज फ्यूनरल. जामिया अल उलूम वल हिकम में लिखा है दैट डू नॉट मेक योर होम वेरी हाई ओवर हिज सो यू ब्लॉक हिज विंड. इतना यानी ख्याल करो कि इवन जब घर बना रहे हो तो उसकी हवा को मत रोको, राइट, कि अपने घर को इस एतबार से बनाओ. अनलेस यू टेक परमिशन फ्रॉम हिम, डू नॉट हर्ट हिम विद द स्मेल ऑफ फूड अनलेस यू विल गिव हिम सम ऑफ इट. अजीब, कि व्हेन यू आर कुकिंग मेक श्योर यू नो द स्मेल डजंट गो टू हिज प्लेस, एंड इफ इट डज यू हैव टू शेयर विद हिम, राइट. इफ़ यू बाय फ्रूट देन गिव हिम सम. इफ़ यू डू नॉट डू सो एंटर योर होम सीक्रेटली. अजीब बात है कि फल खरीद रहे हो तो उसको दो, अगर तुम नहीं दे सकते तो अपने घर को छुप के दाखिल हो, ठीक है. क्यों? एंड डू नॉट अलाउ योर चिल्ड्रन टू गो आउट ईटिंग इट सो हिज चिल्ड्रन विल बिकम सैड, कि उसके बच्चों के क्या एहसास हैं, राइट, उनका ख्याल करो. यू नो दिस रिफर्स टू द फैक्ट दैट पीपल हैव डिफरेंट सोशियो इकोनॉमिक लेवल्स, या एट टाइम्स यू नो एक ही चीज़ हर एक को एक्सेस में नहीं होती. तो ये तमाम चीज़ें जो है ना, इसका बहुत इम्पैक्ट है और बहुत तलकीद है. इब्ने हजर रहिमुल्लाह ताला फरमाते हैं दैट प्रोटेक्टिंग द राइट्स ऑफ द नेबर इज़ फ्रॉम द प्रोटेक्टिंग ऑफ ईमान. एंड इस्लाम से पहले के भी जो लोग हैं ना, इस पे तवज्जो दिया करते थे. एंड वो कैसे किया जाता है कि इट इज़ बाय गिविंग गुड और बीइंग गुड टू द नेबर इन एवरी एस्पेक्ट. उसको तोहफे देना, उसको सलाम करना, उसको मुस्कुरा के उससे बात करना, उससे पूछना कि उसकी ज़िंदगी ठीक है, उसकी मदद करना, उसको असिस्ट करना, ठीक है, तो और उससे हर तरह का नुकसान दूर रखना. इवन हमारे यहाँ तो टाइम जो होता है कि हम जब कूड़ा फेंक रहे होते हैं, गंद फेंक रहे होते हैं, यू नो वी वांट आर लॉन्स एंड आर हाउसेस टू बी फाइन एंड वी डोंट केयर एंड वी थ्रो इट एट द नेबर्स साइड, या उनके उसमें कि कोई देख नहीं रहा, जबकि दिस इज़ एक्चुअली अगेंस्ट द तालीम एंड द सुन्ना ऑफ द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. नाउ हियर दिस, राइट, कि कितनी इसके अंदर अहमियत है कि अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, मुस्लिम की रवायत है, क्या फरमाते हैं, द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड कि ला यदखुल जन्ना, ही विल नॉट एंटर पैराडाइज अ पर्सन हुज नेबर इज़ नॉट सेफ फ्रॉम हिज हार्म, राइट, कि इफ़ योर नेबर इज़ नॉट सेफ फ्रॉम योर हार्म यू विल नॉट एंटर पैराडाइज, राइट. इन अ डिफरेंट हदीस, राइट, विच इज़ अजीब, अल मिकदाद इब्ने असवद से रिवायत है कि नबी सल्लम ने सहाबा से पूछा कि व्हाट डू यू से अबाउट एडल्ट्री, जिना के बारे में तुम क्या कहते हो, एंड दे सेड कि या रसूलल्लाह यानी इट्स फॉरबिडन एंड अनटिल द डे ऑफ जजमेंट ये मना रहेगी. तो आप अलैहि सलाम ने फरमाया टू कमिट एडल्ट्री विद 10 वेमेन इज़ लेस ऑफ अ सिन देन टू कमिट एडल्ट्री विद द वाइफ ऑफ वंस नेबर, कि 10 औरतों से जिना करना जो है ना कम बुरी चीज़ है बनस्बत इसके कि आप अपने पड़ोसी की घर वालों के साथ कुछ ऐसा कर रहे हो. सिमिलरली इट वाज सेड व्हाट डू यू कंसीडर अबाउट स्टीलिंग, तो दे सेड इट्स फॉरबिडन, एंड ही सेड टू स्टील फ्रॉम 10 हाउसेस इज लेस ऑफ अ सिन देन टू स्टील फ्रॉम हिज नेबर. नाउ यू नो ऑल दिस इज बीइंग सेड टू शो टू अस के पड़ोसी की क्या अहमियत है, राइट. एंड दे से दे इवन आस्क यू नो नेबरहुड की क्या डेफिनेशन है, तो इट इज सेड जनरली दैट 40 हाउसेस, राइट, द फुका हैव डिफर्ड ऑन दिस, बट 40 हाउसेस इन एवरी डायरेक्शन. एंड आई जस्ट मेक्स यू रियलाइज के इसमें खूबसूरती ये है दैट इमेजिन इफ आई टेक केयर ऑफ 40 हाउसेस, ठीक है, इन ऑल डायरेक्शंस ऑफ माय विसिनिटी एंड एवरीबडी डज दैट, व्हाट अ ब्यूटीफुल सोसाइटी इट वुड क्रिएट, राइट, व्हाट अ ब्यूटीफुल सोसाइटी इट वुड क्रिएट. एंड दैट्स दिस समथिंग दैट वी एज मुस्लिम्स हैव लॉस्ट टुडे, राइट. एंड द प्रोफेसर सेड इन अनदर हदीस दैट अ मैन केम टू द प्रॉफिट ऑफ अल्लाह, दिस इज बीइंग नरेटेड बाय अबू हुरैरा, टू कंप्लेन अबाउट हिज नेबर, ठीक है, कि वो शिकायत लगा रहा था अपने पड़ोसी की. तो आपसे सबने उस शख्स को कहा कि गो एंड बी पेशेंट, के सब्र करो. बट वो मुतअद्दिद दफ़ा आया और बार बार शिकायत लगा रहा था. तो फिर अल्लाह के नबी ने जो है ना उस शख्स को कहा कि जाओ और जो तुम्हारी पोजेशंस है ना, जो तुम्हारे घर की कीमती चीज़ें हैं, ठीक है, उनको अपनी सड़क पर रख दो. तो उस शख्स ने ऐसा ही कर दिया. अब जब लोग गुजर रहे होते थे उसके घर के बाहर से, तो वो पूछना शुरू हो गए कि ये तुमने चीज़ें क्यों रखी हुई हैं. तो उसने उनको बेसिकली बता दिया कि मेरा पड़ोसी जो है ना वो कैसा है और मैं क्यों जो है ना कर रहा हूँ. तो अब उस बताने पे जो है ना, बेसिकली द पीपल स्टार्टेड टू कर्स हिज नेबर, राइट. एंड वंस दैट नेबर बेसिकली फाउंड आउट, सो ही केम आउट अपोलोजाइजिंग, राइट, एंड बेसिकली सेड दैट रिटर्न एवरीथिंग एंड यू विल नेवर एवर सी एनीथिंग यू डिसलाइक फ्रॉम मी आफ्टर टुडे. सो दिस जस्ट शोज यू दैट कितना ज़रूरी है
कि आज एट टाइम्स ये होता है कि हम अपने पड़ोसियों को तकलीफ़ पहुंचा रहे होते हैं अपने किसी भी एक्ट से, यू नो, कोई सारी रात ऊंचा म्यूज़िक लगा के बैठा हुआ है, या इवन बाय द वे ऊंची नशीद लगा के बैठा हुआ है, या ऊंची ऊंची तकरीबात, इस्लामी तकरीबात चल रही हैं जिससे आपके पड़ोसों की तकलीफ़ हो रही है। दैट्स द प्रॉब्लम, राइट? ये यानी वो शायद कुछ कह नहीं सकता आपको, या उसको पता है कि आपको कहेंगे तो आप लड़ेंगे, बट अल्लाह ताला नाराज़ हो रहे हैं, राइट? इन चीज़ों का ख्याल रखना है कि हमें हमारे ज़रिए से हमारे पड़ोसी जो है ना वो तकलीफ़ में ना हो, ठीक है? और ये बड़ी अहम चीज़ें। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नरेटेड दैट अ मैन सेड, ओ मैसेंजर ऑफ अल्लाह, देर इज़ अ वुमन हु इज़ नोन फॉर प्रेइंग, फास्टिंग एंड गिविंग अ ग्रेट डील ऑफ चैरिटी, राइट? एंड बट शी हर्म्स हर नेबर विद हर स्पीच, यानी ज़बान की ऐसी है कि अपने पड़ोसियों को जो है ना वो तकलीफ़ देती है। तो रसूलल्लाह ने क्या कहा? शी इज़ इन द हेल फायर, राइट? कि वो जहन्नुमी है। एंड द मैन सेड देर इज़ अ वुमन हु इज़ नोन फॉर हर मिनिमम फास्टिंग, राइट? कि यानी सिर्फ फ़र्ज़ रोज़े रखती है, चैरिटी एंड प्रेयर के उतना करती है जितना बस फ़र्ज़ और वाजिब है, राइट? बट शी डज़ नॉट हार्म हर नेबर विद हर स्पीच, कि अपनी पड़ोसी को जो है नुकसान नहीं पहुँचाती। एंड द प्रॉफिट सेड व्हाट? शी इज़ इन जन्ना, शी इज़ इन पैराडाइज। अल्लाहु अकबर, दैट जस्ट टेल्स अस कि कितनी जो है ना इस चीज़ की एहतियात करनी चाहिए। तो इसको हमें बार बार, एंड यू नो रमज़ान इज़ दिस पावरफुल मंथ बिकॉज हम सुहूर और इफ्तार की वजह से ऑलरेडी कॉन्शियस हुए होते हैं। लोग इफ्तारियाँ भेज रहे होते हैं एक दूसरे को रमज़ान में। हमारे अपने घर में बहुत सारे नेबर्स ऐसे हैं जो खजूरें हैं या कुछ ना कुछ रोज़ भेजते हैं, एंड अल्हम्दुलिल्लाह दैट्स ग्रेट। बट वी हैव टू अंडरस्टैंड दैट, यू नो, एक वी हैव टू ट्राई एंड रेसिप्रोकेट इट, सेकेंडली वी हैव टू मेक श्योर कि ये जज्बा, ये मोहब्बत गैर रमज़ानी, रमज़ान के बियॉन्ड भी रहे, राइट? ये रमज़ान के बियॉन्ड भी रहे। नाउ वन थिंग दैट हैज़ टू बी क्लैरिफाइड हियर इज़ दिस, कि नेबर की जो डेफिनेशन है ना, दैट इज़ दैट ट्रांसेंड्स रेस, कलर, रिलीजन, ऑल ऑफ दैट। यानी पड़ोसी पड़ोसी है, वो काफिर भी है तो वो पड़ोसी है। अब्दुल्लाह इब्ने अमर रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में आता है ना कि वो घर आए और उन्होंने देखा कि एक जानवर ज़बह हुआ हुआ था, उनकी फैमिली ने नहीं वो, तो उन्होंने पूछा कि डिड यू गिव एनी टू आर ज्यूइश नेबर, ठीक है? और बार बार पूछा, एंड देन ही सेड कि यू नो कि गिव इट टू हिम बिकॉज आई हर्ड दैट अल्लाह के नबी जो है ना इस पर कितनी तलकीन किया करते थे। तो वेदर समबडी इज़ अ मुस्लिम, नॉन मुस्लिम, अमीर है कोई, गरीब है, हर एक का हक है। अगर वो आपका पड़ोसी है, यू हैव टू गिव टू हिम, यू हैव टू बी देयर फॉर देम, राइट? एंड साद इब्ने अबी वक्कास जो है ना क्या कहते थे, क्या रिवायत कर रहे हैं रसूलुल्लाह से कि चार चीज़ें ऐसी हैं, ठीक है, विच आर फ्रॉम द हैप्पीनेस ऑफ अ मैन, राइट? दीज आर फोर ब्लेसिंग्स। वन, अ राइचियस स्पाउस, राइट? एक नेक बख्त जो है ना पार्टनर, बीवी मिलना। दूसरा, अ स्पेशियस हाउस, यानी एक ऐसी छत मिलना जिसमें आप आराम से, आसाइश से जो है ना क्या कहते हैं बसर कर सकें। तीसरी, अ राइचियस नेबर, राइट? एक अच्छा पड़ोसी। और चौथा, एन ईजी राइड, यानी एक ऐसी सवारी। तो देख लो ये तीन चीज़ें जो हैं आज, अ गुड पार्टनर, अ गुड हाउस, अ गुड कार इन टुडेज़ टाइम, वी ऑल यर्न फॉर इट, बट हाउ मेनी ऑफ अस यर्न फॉर अ गुड नेबर? एंड यू नो इफ़ वी हैव गुड नेबर्स, यू वुड अंडरस्टैंड कि लोग कभी अकेले नहीं होंगे। द ब्यूटी ऑफ सोसाइटी देन वुड बी कि जो हमारे यहाँ एट टाइम लोग डर रहे होते हैं, डकैती हो जाती है, आप कहीं जा रहे हो, अपने बच्चों के बारे में परेशान हो, उनको पीछे किसने केयर टेक करना है, आपकी कोई चीज़ डिलीवर हो रही है, घर पे कोई है नहीं, यू ट्रैवलिंग फॉर अ फ्यू वीक्स, यू वरीड अबाउट द सिक्योरिटी ऑफ योर हाउस, ऑल ऑफ दिस वुड कम टू एन एंड इफ़ वी हैव अ नाइस नेबरहुड, राइट? इफ़ वी हैव अ नेबरहुड जो कि क्या कहते हैं जो है ना एक दूसरे के साथ इंटैक्ट है। एंड माय द वे, मैं हमेशा ये कहता हूँ, माई अंडरस्टैंडिंग ऑफ द पाकिस्तानी सोसाइटी इज़ दिस, दैट जैसे जैसे हमारे यहाँ लोगों के घर और सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस बढ़ते जाते हैं, वैसे वैसे वो पड़ोसियों से दूर होते जाते हैं, राइट? तो अगर एक ऐसे घर हैं जहाँ 3 मरले 5 मरले की कटिंग है, आपको नज़र आएगा कि बहुत क्लोज नेट कम्युनिटी है, सब एक दूसरे को जानते हैं, शेयर भी करते हैं। 10 मरलाज, इट्स स्टिल देयर बट लेस। 1 कनाल, नॉट, यानी ना होने के बराबर है। 2 कनाल्स, नोबडी नोज ईच अदर, राइट? दैट्स जस्ट, यू नो, आई एम नॉट सेइंग कि पीपल लिविंग इन 2 कनाल हाउसेज आर बैड पीपल, आई एम जस्ट सेइंग कि जनरली दैट्स व्हाट यू सी ओवर हियर, एटलीस्ट, राइट, इन डिफेंस एंड अदर प्लेसेस। And that's something that, you know, you have to make a conscious effort, right? कि हम जो है ना वो करें कि अब्दुल्लाह इब्ने अमर रज़ियल्लाहु अन्हु अल्लाह के नबी से क्या रिवायत करें, द बेस्ट ऑफ कंपेनियंस आर दोज हु ट्रीट देयर कंपेनियंस इन द बेस्ट वे, एंड द बेस्ट ऑफ नेबर्स आर दोज हु ट्रीट देयर नेबर्स इन द बेस्ट वे, राइट? अच्छा, आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, इतनी यानी सहाबियात में इसकी कॉन्शियसनेस होती थी, उन्होंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि रसूलल्लाह मेरे दो पड़ोसी हैं, ठीक है, एंड यू नो आई हैव वन गिफ्ट एंड आई वांट टू गिव इट टू वन ऑफ देम, हु शुड आई गिव इट टू? एंड व्हाट इज द प्रोफेट से, ही सेड गिव इट टू द वन जिसका दरवाज़ा तुम्हारे दरवाजे के करीब, राइट? कि दैट नेबर हैज़ अ ग्रेटर राइट ओवर योर्स, राइट?
द स्कॉलर्स हैव रिटन अबाउट दिस, दे से इट्स बिकॉज ऑफ द फैक्ट यू नो जिस जो आपके ज़्यादा करीब है देर इज़ अ ग्रेटर चांस दैट दे कैन सी वॉट इज़ हैपनिंग इन योर हाउस, सो यू नो ही माइट वॉन्ट मोर ऑफ इट. सिमिलरली राइट कि द प्रोफेसर सम वुड यूज टू सॉर्ट ऑफ इनकरेज पीपल कि कुछ छोटा भी है ना तो उसको कमतर नहीं समझो, उसको दो अपने नेबर को. अबू हुरैरा से रिवायत है कि द प्रोफेट सेड टू द वुमेन ओ मुस्लिम वुमेन, बिकॉज जनरली इट इज़ द वुमेन फोक हु टेक केयर ऑफ द हाउस होल्ड, राइट, ओ मुस्लिम वुमेन डू नॉट लेट वुमेन डिसडेन, यानी कमतर मत समझो अ गिफ्ट फॉर हर नेबर इवन इफ इट इज़ ओनली अ हूफ ऑफ अ शीप. लाइक कि कितनी अदना सी भी चीज़ क्यों नहीं है बट अगर वो आपके पड़ोसी आपको दे रही है ना उसको कम नहीं समझो. आप सब ने अहदीस में इनक्रेज किया कि अपने पड़ोसियों को जो है ना खाना दो. अबू सर को रिवायत करते हैं कि नबी करीम सब ने उनको कहा कि ओ अबू सर, इफ़ यू कुक सम ब्रॉथ देन एड मोर वाटर टू इट एंड गिव सम टू योर नेबर्स, राइट. प्रॉफिट इज सेइंग दिस बिकॉज कई दफ़ा यू नो व्हेन वी टॉक अबाउट शेयरिंग तो इंसान कहता है क्या मैं सारा खाना पड़ोसियों को दे दूँ, मेरे पास तो खुद कम हो रहा है वो रहा है. रसूलुल्लाह के अल्फाज क्या कह रहे हैं कि कुछ पानी उसमें और डाल दो एंड यू नो ट्रस्ट अल्लाह सुबहाना वताला की बरकत होगी एंड थोड़ा सा उसको दे दो. देखो वी गिव फॉर द सेक ऑफ सुन्ना, वी गिव फॉर द सेक ऑफ मोहब्बत, वी डोंट गिव टू फिल देयर बेलीज, वी डोंट गिव बिकॉज हमने कोई ठेका उठाया हुआ है कि हमने साढ़े पड़ोस का जो है ना खाना करना है. वी डू इट बिकॉज द प्रोफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूज्ड टू सॉर्ट ऑफ क्या कहते हैं डू दिस एंड ही एनकरेज्ड अस टू डू दिस एंड वी डू इट बिकॉज वी लव दीज पीपल फॉर द सेक ऑफ अल्लाह सुबहाना वताला. ठीक है, सुलेम क्या कह रही हैं कि मैं नबी अलैहिस्सलाम के साथ थी एंड ये अजीब जो है ना हदीस है एंड पड़ोसियों की एक बकरी जो है ना वो दरवाजे से दाखिल हो गई एंड शी टुक सम ब्रेड, राइट, यानी वो जो बकरी थी उसने जो है ना अपना मुंह मारा एक रोटी पे तो कहती है कि मैं उठी और मैंने जाके उसके मुंह से वो निकाल ली. ठीक है, उस आई पुट टुक इट बैक एंड व्हाट इज़ द प्रोफेसर सम सेइंग, अजीब, ही इज सेइंग यू शुड नॉट हैव टेकन इट सो हार्शली, नो हार्म ऑफ अ नेबर इज़ टेकन लाइटली. नाउ दिस इज़ व्हाट, ये पड़ोसियों का बच्चा नहीं आया, पड़ोसी का जानवर आया है और उसने रोटी उठाई और नबी अलैहिस्सलाम क्या कह रहे हैं सुलेम को कि आपको ये आराम से करना चाहिए था कि पड़ोसी को यानी उसके जानवर को भी कोई तकलीफ़ पहुंचाना ना इसको कम नहीं समझना चाहिए, राइट. अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो है वो रिवायत करते हैं कि एक शख्स अल्लाह के नबी के पास आया, ठीक है, और कहने लगा कि या रसूलल्लाह मुझे कैसे मालूम होगा कि मैं अच्छा कर रहा हूँ या बुरा कर रहा हूँ. एंड अल्लाह के नबी ने क्या फ़रमाया दैट अगर इफ़ यू हेयर योर नेबर्स से दैट यू हैव डन वेल, यानी देन यू हैव डन वेल, कि अगर वो तुम्हारे बारे में अच्छा गुमान रखते हैं तो इसका मतलब है कि तुम अच्छा कर रहे हो. एंड इफ़ यू हेयर देम से यू हैव एक्टेड बैडली देन यू हैव एक्टेड बैडली. ठीक है, सो ब्रदर्स एंड सिस्टर्स आस्क योरसेल्फ दिस क्वेश्चन दैट यू नो व्हाट डू आवर नेबर्स थिंक ऑफ अस टुडे. मैम आई माइट बी समबडी जो बहुत बयान देता है, अपने दिल में बहुत नेक है, बहुत मसरूफ़ है, ये बहुत सारी एक्सक्यूजेज़ है, बट डू माई नेबर्स इवन नो मी. ठीक है, डू दे थिंक हाई ऑफ मी, डू दे वैल्यू मी, एम आई देयर फॉर देम. एंड इफ़ द आंसर इज़ नो, रिमेंबर इट इज़ नॉट टू लेट. If you are hearing this today, ठीक है, it's because Allah subhanahu wa ta'ala मुझे और आपको opportunity देना चाहते हैं कि हम इस दीन की सुन्नत को अमल को ज़िंदा करें. I remember one of the shuyukh in the US once saying in a bayan which is so powerful that in the West today, you know, they say a man's best friend is a dog. And ये इस वजह से हो गया है कि उनका family system जो है ना वो तबाह हो चुका हुआ है, सब अकेले रह रहे होते हैं अक्सर लोग वहाँ and उसकी sociological reasons भी हैं, सब कुछ भी है. एंड ऐसे कि जिस माशरे में मुसलमान रहते हैं आज इंग्लैंड अमेरिका यूरोप में हर नेबरहुड में मुसलमान मौजूद हैं, तो कितने अफसोस की बात है कि मुसलमान होने के बावजूद उन लोगों को कुत्ते में ज़्यादा सहारा नज़र आता है बनिस्बत हम में, कि हमारी कमी है ये कि हम उन तक पहुँच नहीं सके एज़ पड़ोसीज एज इंडिविजुअल एज ह्यूमंस जो कि उनका ख्याल रखते हैं. बिकॉज तन्हाई क्या चीज़ है, राइट, कि आपको एक कुत्ते से आपको लगता है कि ज़्यादा सुकून मिल सकता है कम्पेयर टू अ बिलीवर, कम्पेयर टू अ पर्सन ऑफ ईमान हु इज़ कनेक्टेड टू अल्लाह. बट हम इतने अपनी ज़िंदगियों में उलझे हुए हैं और इन चीज़ों को इतना भूल जाते हैं कि वी ट्रिविलाइज द फैक्ट कि क्यों अल्लाह के नबी ने इस चीज़ पे जो है ना इतनी अहमियत और इतना इसरार किया है. तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सबको जो है अपने पड़ोसियों को जानने की, उन तक पहुँचने की, उनकी मदद करने की तौफीक अता फरमाए और हमें अपने शर हमें उनको अपने शर से जो है ना महफूज रखने की तौफीक अता फरमाए. व आखिर दा वाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन.